أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا، إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم، فهل أنتم شاكرون؟ ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها، وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعلمون عملا دون ذلك، وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا، إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم، وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه، إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. ترجمة نوح کے اس وقت کو یاد کیجیے جب کہ اس نے اس سے پہلے دعا کی، ہم نے اس کی دعا قبول فرمائی اور اسے اور اس کے گھر والوں کو بڑے کرب سے نجات دی، اور جو لوگ ہماری آیتوں کو جھٹلا رہے تھے ان کے مقابلے میں ہم نے اس کی مدد کی، یقیناً وہ برے لوگ تھے بس ہم نے ان سب کو ڈبو دیا. اور داوود اور سلیمان کو یاد کیجیے جب کہ وہ کھیت کے معاملے میں فیصلہ کر رہے تھے کہ کچھ لوگوں کی بکریاں رات کو اس میں چر چک گئی تھیں اور ان کے فیصلے میں ہم موجود تھے. ہم نے اس کا صحیح فیصلہ سلیمان کو سمجھا دیا، ہاں ہر ایک کو ہم نے حکم و علم دے رکھا تھا، اور داوود کے تابع ہم نے پہاڑ کر دیے تھے جو تسبیح کرتے تھے اور پرند بھی، اور ہم ہی کرنے والے تھے، اور ہم نے اسے تمہارے لیے لباس بنانے کی کاریگری سکھائی تاکہ لڑائی کے ضرر سے تمہارا بچاؤ ہو، کیا تم شکر گزار بنو گے؟ ہم نے تند و تیز ہوا کو سلیمان کے تابع کر دیا جو اس کے فرمان کے مطابق اس زمین کی طرف چلتی تھی جہاں ہم نے برکت دے رکھی تھی، اور ہم ہر چیز سے باخبر ہیں. اسی طرح سے بہت سے شیاطین بھی ہم نے اس کے تابع کر دیے تھے جو اس کے فرمان سے غوطے لگاتے تھے، اور اس کے سوا بھی بہت سے کام کرتے تھے، ان کے نگہبان ہم ہی تھے. ایوب کی اس حالت کو یاد کرو جبکہ اس نے اپنے پروردگار کو پکارا کہ مجھے یہ بیماری لگ گئی ہے اور تو رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، تو ہم نے اس کی سن لی اور جو دکھ اسے تھا اسے دور کر دیا، اور اس کو اہل و عیال عطا فرمائے بلکہ اپنی خاص مہربانی سے ان کے ساتھ ویسے ہی، اور تاکہ سچے بندوں کے لیے سبب نصیحت ہو. اور اسماعیل اور ادریس اور ذوالکفل یہ سب صابر لوگ تھے، ہم نے انہیں اپنی رحمت میں داخل کر لیا، یہ سب لوگ نیک تھے. مچھلی والے کو یاد کرو جب کہ وہ غصے سے چل دیا اور خیال کیا کہ ہم اسے نہ پکڑ سکیں گے، بالآخر وہ اندھیروں کے اندر سے پکار اٹھا کہ الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ظالموں میں ہو گیا. تو ہم نے اس کی پکار سن لی اور اسے غم سے نجات دے دی، اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں. اور زکریا کو یاد کرو جب کہ اس نے اپنے رب سے دعا کی کہ اے میرے پروردگار مجھے تنہا نہ چھوڑنا، تو سب سے بہتر وارث ہے، تو ہم نے اس کی دعا قبول فرما کر اسے یحییٰ عطا فرمایا اور اس کی بیوی کو اس کے لیے درست کر دیا. یہ بزرگ لوگ نیک کاموں کی طرف جلدی کرتے تھے اور ہمیں امید اور خوف سے پکارتے تھے اور ہمارے سامنے عاجزی کرنے والے تھے، اور وہ پاک دامن عورت جس نے اپنی عصمت کی حفاظت کی بس ہم نے اس کے اندر اپنی روح سے پھونکا اور خود اسے اور اس کے لڑکے کو تمام جہانوں کے لیے نشانی بنا دی. یہ تمہاری امت ہے جو حقیقت میں ایک ہی امت ہے، اور میں تم سب کا پروردگار ہوں، بس تم میری ہی عبادت کرو. مگر لوگوں نے آپس میں اپنے دین میں فرقہ بندیاں کر لی، سب کے سب ہماری ہی طرف لوٹنے والے ہیں. جزاکم اللہ خیر. وأنت فجزاكم الله خيرا بارك الله فيك وأنت فجزاكم الله خيرا بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز ماؤں، پیاری بہنوں، پیاری بیٹیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج کا موضوع بھی بڑا دلچسپ ہے کہ آج ہم انبیاء کرام کی جو انبیاء علیہ السلام کی، انبیاء کرام کی جو ایمان افروز واقعات ہیں ان واقعات کا تذکرہ پڑھیں گے، اور اس ایمان افروز واقعات میں ہمارے لیے کیا کیا درس نصیحت ہے، کیا کیا ہم سیکھ سکتے ہیں ان کی زندگیوں سے. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے ایسی کئی مثالیں ہمارے سامنے رکھ دی. الحمدللہ اللہ کا احسان عظیم کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ ان کی اطلاع دی، ان کے بارے میں ہمیں بتلایا. تو پھر ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، اس کے بعد اس سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ مبارک لی ولکم، آمین یا رب. جیسا کہ میری بہنوں، پچھلا رکو ہم نے جو پڑھا تھا، آج ہم چھٹا رکو پڑھ رہے ہیں. سورہ انبیاء کا چھٹا رکو ہم پڑھ رہے ہیں، اور یہ شروع ہو رہا آیت نمبر 76 سے لے کر، ابھی آپ نے جو تلاوت و ترجمہ سنا، 76 سے لے کر 93 تک تلاوت اور ترجمہ کیا گیا. الحمدللہ آپ نے سنا، سمجھنے کی کوشش بھی کی،
अब हम इसकी तफहीम करते हैं। तफहीम करने से पहले थोड़ा सा पीछे देखते हैं, जैसा कि हमने पिछले तवील रुक को पढ़ा था, किसके बारे में? हजरते इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में, है ना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावत तबलीग कैसी थी, उनका अंदाज कैसा था तौहीद को पहुंचाने का लोगों लोगों को, और फिर कैसे कैसे उन्होंने मेहनतें की, और कैसे कैसे अपनी दिमागी मेहनत की, जिस्मानी मेहनत की, हर तरीके से लोगों को समझाया, क्या चैलेंजेस उनके सामने पेश थे और कैसे अल्लाह ताला ने उनकी मदद की थी। हमने पिछले रुकू में पढ़ा था कि उन्होंने कैसे पहले अपने बाप से कहा कि तुम इस किस्म की यानी मूर्तियों की पूजा ये क्यों कर रहे हो, और अपनी कौम से भी कहा, और सबने क्या जवाब दिया था, बाप दादा को पाया इसी तरीके से, हमने भी वैसे किया। तो फिर आपने क्या कहा था कि तुम्हारे बाप दादा भी गुमराह थे, तुम भी गुमराह हो, या फिर तुम हक लाए कि हम अपने पास पूछे। तो अल्लाह अल्लाह का जो हकीकी पैगाम है कि रब अल्लाह सुबहान तआला ही है, तो वो एक रब का ऐलान इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किया, फरमाया कि मेरा रब तो वो है, हकीकत में तुम सब का, मेरा तुम्हारा हम सब का परवरदिगार वो है जो आसमान और जमीन का बनाने वाला है, और मैं तो यही बात की गवाही दे रहा हूँ। बोले कि फिर भी नहीं माने वो लोग, खामोश देख रहे थे ऐसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या बोले, ठीक है तुम लोग इस ये बुतों के पीछे पड़े ना, बात समझ में नहीं आ रही ना, ये बुतों का एक चाल चलूंगा, बोले बुतों के ताल्लुक से। और फिर जब सब लोग चले गए थे ना जश्न मनाने के लिए गांव से बाहर, तो क्या करे, पूरे बुतों को तोड़कर बड़े बुत के हाथ में कुल्हाड़ी दे दिए थे। तो आके लोग पूछने लगे ना, क्या किसने किया किसने किया, तो बोले कि बड़े बुत के हाथ में कुल्हाड़ी है ना, उसी को उसी से पूछो। जब वो लोग बोले कि नहीं ये बोल नहीं सकता, हल नहीं सकता, तो फिर तुम लोग क्यों इसकी इबादत करते हो, इस तरीके से फिर समझाया। फिर उन लोगों ने क्या किया, बात नहीं मानी और कहा कि इसको जला दो। तो अल्लाह ने क्या किया, अल्हम्दुलिल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बचा लिया, और उनके जरिए से दुनिया में इस्लाम फैला, जो नूह अलैहिस्सलाम के दौर में यानी तकरीबन उन्होंने क्या किया था, उनकी कौम ने मिटा कर रख दिया था, हर तरफ बुतों की पूजा शुरू कर दी थी। तो फिर क्या हो गया नूह अलैहिस्सलाम के बाद, फिर जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या किया, पूरे बुतों का सफाया किया। कैसे किया, तबलीग करके, लोगों को दावत देके, उनको बतला के दीन हक क्या है, और अमन का, सुकून चैन का दीन, एक अल्लाह की इबादत करेंगे तो फिर सब अमन चैन में आ जाएंगे, सुकून में आ जाएंगे, एक अल्लाह की इबादत करेंगे तो कोई फितना फसाद नहीं होगा, अमन की चैन की जिंदगी गुजार सकेंगे, ये नसीहत उन्होंने दी थी। साथ में लूत अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने बचा लिया, क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का साथ देने वाले लूत अलैहिस्सलाम थे, वो भी आपके हमरा मुल्क से हिजरत कर गए थे, है ना, शाम की तरफ गए थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया मुफसलन पढ़ा, अभी हम शुरू कर रहे हैं नूह अलैहिस्सलाम के वाकये से। इसमें कई वाकयात हैं और वो उन वाकयात में भरपूर हमारे लिए नसीहतें हैं। तो अब शुरू कर रहे हैं नूह अलैहिस्सलाम के वाकये से। तो नूह अलैहिस्सलाम के वाकये में बतलाया जा रहा है कि वह नूहन इद नादा, नूह के उस वक्त को याद करिए जब नादा, जबकि उसने निदा दी थी, यानी क्या आवाज, क्या क्या निदा दी थी, क्या दुआ की थी, मिन कबलु फस्तजबना लहू, उससे पहले जो दुआ की थी उसको अल्लाह ने कबूल फरमाया था। किसकी, नूह अलैहिस्सलाम की दुआ को। क्या दुआ की थी, कि वो उन्हें अपनी कौम से, उनको अल्लाह ताला बचा ले। नूह अलैहिस्सलाम माशाल्लाह, मुफस्सिरीन कहते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम तकरीबन 950 साल तबलीग किए। कितने साल, नूह अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 950 साल तबलीग की, पिछले भी हमने पढ़ा था ये। तो लोग उनकी बात नहीं माने, 40 साल में उनको नबी बनाया गया, उसके बाद उन्होंने उनको उनकी इस्लाह करने की कितनी कोशिश की, लेकिन उसके बावजूद उन लोगों ने बराबर मजाक उड़ाया और इतना सताया कि उन्होंने कहा कि अल्लाह एक भी काफिर को तो जमीन पर जिंदा ना रख, बद्दुआ दी थी इन लोगों को, कुफार को बद्दुआ दी कि अल्लाह एक भी काफिर को तो जमीन पर जिंदा ना रख। तो जितने काफिर थे सारे डूब के मर गए, और चंद लोग जो नूह अलैहिस्सलाम के साथ थे वो बच गए, और नूह अलैहिस्सलाम के साथ वो जो साथी थे अहले ईमान, वो तमाम अल्हम्दुलिल्लाह, तकरीबन नूह अलैहिस्सलाम की जिंदगी वो तूफान के बाद 18 साल तक आप जिंदा थे, और भरपूर तबलीग की आपने, और अल्हम्दुलिल्लाह आपके दौर में तौहीद थी। इसके बाद फिर क्या हुआ, इसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे दौर गुजरता गया लोग गुमराह होना शुरू हो गए, फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दौर आया था, ठीक है। तो बहरहाल अल्लाह ताला फरमाता है कि वनसर
فسجبنا له, हमने नूह की दुआ को कबूल किया, फनजैनाहू वाहलहू, हमने उसको नजात दी और उसके अहले वयाल को भी, मिनल करबिल अजीम, यानी बड़ी कर्ब से, कर्ब कहते हैं तकलीफ, बड़े तकलीफ से, बड़े अजाब से अल्लाह ने उनको और उनके अहले वयाल को बचा लिया था, जो ईमान वाले थे. एक बेटा था ना ईमान वाला नहीं था, तो अल्लाह ने उसे भी डुबो दिया था. पिछले हमने पढ़ा था, पिछली सूरतों में हमने पढ़ा था. इसके बाद अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि वनसरनाहु मिनल कौम अल्लज़ीना कद्दबू बिआयातिना, हमने जो लोग हमारी आयतों को झुठला रहे थे उनके मुकाबले में हमने उसकी मदद की. मेरी बहनों, हक और बातिल का जब भी मुकाबला होता है तो जरूर अल्लाह सुब्हान तआला हक की हिफाजत करता है, हक का बोलबाला करता है और हक के पहुंचाने वाले की हिफाजत करता है, अल्हम्दुलिल्लाह. तो अल्लाह तआला ने कहा कि हमने मदद की उन उन झुठलाने वाली कौम से जो हमारी आयतों को झुठलाते थे, और फरमाया कि यकीनन वो बुरे लोग थे, आपस तो बस हमने उनको डुबो दिया. क्या फरमाया अल्लाह ताला, इन्नहुम कानू कौमा सउइन, कैसी, इन्नहुम बेशक वो थे, कानू थे कैसे, कौमा सउइन, कौमा सउइन कहते बुरी कौम. तो अल्लाह ने क्या किया, फअगरकनाहुम, फिर हमने उनको डुबो दिया, अजमाइन पूरे के पूरे को डुबा के मार दिए, सजा मिली उनको. अब ये नूह अलैहिस्सलाम के तस्करे के बाद, नूह अलैहिस्सलाम के तस्करे में हमने क्या नसीहत हासिल की मेरी बहनों, नूह अलैहिस्सलाम के तस्करे में भी बहुत सारी नसीहतें हैं, क्योंकि और भी अम्बिया की नसीहतें हैं हमारे लिए आगे, तो हम मुख्तसर मुख्तसर सा देखते हुए आगे बढ़ते हैं. नूह अलैहिस्सलाम के दर्स में हमारे लिए क्या नसीहत मिली कि जो तौहीद की दावत देने वाले को अजियत पहुंचाता है, जो तौहीद की दावत देने वाले को तकलीफ पहुंचाता है, तो उस कर्ब अजीम से अल्लाह सुब्हान तआला नजात देता है, और जो तकलीफ पहुंचाता है उसका अंजाम बुरा होकर लगता है, बुरे का अंजाम बुरा होकर रहता है. जैसे कि यहाँ पर अल्लाह तआला ने कहा कि ये कौम असौइन थे, बुरी कौम थी, तो फिर अल्लाह ने क्या किया, उनको अजाब दिया पूरन के पूरों को. यानी ये देखिए, जो लोग बुरे होते हैं, बुराई पर उकसाते हैं, बुरे बुरे बनते हैं, बुराई पर उकसाते हैं, और अच्छे लोगों को अच्छा काम नहीं करने देते, तो ऐसे तमाम लोगों को अल्लाह ने क्या किया था, डुबोकर मार दिया. और फिर नूह अलैहिस्सलाम की, उनके अहले वयाल की हिफाजत की. तो ये हमारे लिए दरस नसीहत है कि अल्लाह ताला हिफाजत करता है अगर आप हक पर कायम रहें और बराबर दावत दीन का काम जारी रखें. दावत दीन का काम जारी रखेंगे, हक पर कायम रहेंगे, तो अल्लाह जरूर आपकी हिफाजत करेगा. व दाऊद व सुलेमान, और फिर आगे अल्लाह सुब्हान तआला दाऊद और सुलेमान का, दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम को का जिक्र करके फरमाते हैं, वह दाऊद और सुलेमान और सुलेमान और दाऊद अलैहिस्सलाम को याद कीजिए, इव यहकुमानी फिल हर्फी, जबकि वो खेत के मामले में क्या कर रहे थे, फैसला कर रहे थे, यहकुमानी दोनों फैसला कर रहे थे, फिल हर्फी खेती के बारे में, इज नफशत फीही गनम अल, जबकि क्या हुआ था, इज जबकि नफशत, नफशत यानी चुग गई थी, पूरा बर्बाद कर दिए थे खेती को, फी ही उसमें किसने, गनमुल कौम, एक कौम की बकरी ने, बकरियों ने, एक कुछ बकरियों ने, एक आदमी था उसके खेत की बहुत सारी यानी अंगूर के, कुछ कहा जाता कि रवायत में आता है कि एक अंगूर का बाग था एक शख्स का, और उस शख्स के बाग में एक दूसरे शख्स का बकरियों का रेवड़ रात को घुस गया और उसने सारी तबाही मचा दी, उसने सारी तबाही मचा दी, सारा खेत उसका बर्बाद कर दिया. तो फिर वो फैसला किसके पास आया, वो शख्स जिसका खेत बर्बाद हो गया था उसने दाऊद अलैहिस्सलाम से रुजू किया, और आपको पता होना चाहिए दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे कौन है, सुलेमान अलैहिस्सलाम. तो देखिए, अब अब्बू भी एक फैसला कर रहे हैं, और बेटा फिर और एक उसके ऊपर सुना रहा है कि अब्बू आप इस तरीके से और ऐसा भी फैसला कर सकते हैं, तो सुभान अल्लाह उस फैसले को माना गया. तो देखिए, पहले तो किस्सा समझते हैं, वाकया समझते हैं क्या है, उसके बाद हम इस चीज की नसीहत हासिल करते हैं. वाकया क्या है कि बकरियां क्या हुई थी, एक बाग में घुस गई और सारा तबाह कर दिए. तो अब ये फैसला दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आया, तो अल्लाह ताला बता रहे हैं, वकुन्ना लिहुक्मिहिम शाहिदीन, और इनके फैसले में हम मौजूद थे, यानी अल्लाह अकबर, यानी अल्लाह सुबहान व तआला जब इंसान कोई फैसला करता है और वो अल्लाह की मदद के साथ करता है, अल्लाह से दुआ करता है, और वो
गुनाहगार नहीं होता, नेक बंदा होता है और उसके फैसलों पे अल्लाह ताला बरकत रखते हैं, बेहतरीन उसे दिमाग अता करते हैं, इल्म और हिकमत से उसे नवाजते हैं। जैसे अल्लाह ताला ने यहाँ कहा ना कि फफहमना सुलेमान, हमने इसका सही फैसला सुलेमान को समझा दिया, वह कुल्लन आतीना हुक्मन इल्मन, और हमने हर एक को हिकमत और इल्म दे रखा था, हिकमत और इल्म दे रखा था अल्लाह पाक ने। तो ये नेक लोग जितने होते हैं, जितनी आप ज्यादा नेक बनेंगे मेरी बहनों, अल्लाह ताला आपके दिमाग की शराह करेगा। कितनी बड़ी बात है ना हमारे लिए। हम चाहते ना हमारा दिमाग जबरदस्त शार्प रहना, सभी चाहते ना दिमाग शार्प होना, दिमाग शार्प। नेक बनिए, नेक बनिए, और ऐसे नेक बनिए कि अल्लाह ताला के हर वो हुक्म पर आपको अमल करना है। आप जब अहकामात पर अमल करेंगी और गौर व फिक्र करेंगी कुरान में, तर्जुमे को समझेंगी, आयात को समझेंगी, अल्लाह की बातों को समझेंगी, उस पर अमल करेंगी, दूसरों को पहुंचाएंगी, ये आपका अगर शेवा रहा इंशाल्लाह खालिसतन लिल्लाह, अल्लाह के लिए, तो अल्लाह तबारक व ताला क्या करेगा, आपके दिमाग में खूब बरकत देगा, खूब बरकतों से आपको नवाजेगा, आपकी जहनी सलाहियत, हिकमत, इल्म आपको अल्लाह सुब्हान तआला अता करेगा। जैसे कि अल्लाह ने अपने इन बंदों को अता किया था, दाऊद अलैहि सलाम को, सुलेमान अलैहि सलाम को, कि फैसले का क्या कहते हैं कि इख्तियार, फैसले का, बेहतरीन फैसला करने का दिमाग दिया था अल्लाह तबारक तआला ने, बेहतरीन फैसला करने की सलाहियत दी थी अल्लाह तबारक तआला ने। तो क्या फैसला किया दाऊद अलैहि सलाम ने, कहा कि ठीक है, ये सारी बकरियां जो चर के इसने तबाह कर दी सारे इसके खेत को, तो बोले कि ये सारी बकरियां तेरी, तू क्यों, तूने क्यों लापरवाही की, क्यों अपने बकरियों की हिफाजत नहीं करा कि जहां किसी के पास गए और वो सारी तबाही कर दी उसके खेत की, उसके साल भर की कमाई पूरी गारत हो गई। तो बोले कि चलो अब ये सारी बकरियों को तुम इसको दे दो। दाऊद अलैहि सलाम ने फैसला किया। जब सुलेमान अलैहि सलाम को मालूम हुआ कि दाऊद अलैहि सलाम ने इस तरीके से फैसला किया है, तो जाकर कहने लगे, अबू अच्छा फैसला किया आपने अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं कि बकरियां कुछ अरसे के लिए खेती के मालिक को दे दी जाए। गौर से सुनिए क्या फैसला किया सुलेमान अलैहि सलाम ने, कहा कि बकरियां सारी खेती का जो ये मालिक है उसको दे दी जाए और वो उससे फायदा उठाए। क्या फायदा, बहुत सारी बकरियां हैं, बहुत सारा दूध निकलेगा, बहुत सारा ऊन निकलेगा। उस जमाने में क्या करते थे, बकरियों से ऊन लेते थे, ऊन लेते थे, तो बड़े बहुत सारा ऊन निकलेगा। एक मतलब कब कब तक उसके हवाले होना है, वो खेती वाले के हवाले कब तक करना है, जब तक के ये बकरियां वाला, ये बकरियों वाला जो था ना, ये बकरियों वाला उसको खेती दी जाए, यानी वो जमीन जो खाली बंद मतलब वीरान पड़ गई ना पूरी, इतने सारे पूरे बेल जो इतनी मेहनतों के बाद लगी थी, वो सारी बेल सारी मतलब जितनी यानी खेती थी उसकी सारी तबाह कर दी थी ना बकरियों ने। तो अब वो फ्रेश फिर से उसको, उस खेती को साफ करके, उसके उस वो जगह जितनी जगह पे खेती थी वो पूरी जगह को साफ करके, क्या करना है, पूरी जगह को साफ करके दोबारा खेती करना है उसमें, किसको, ये बकरियों वाले को, क्योंकि इसने गलती की ना अपनी बकरियों की, उसकी बकरियों को उसने चरा के सारा खेत उसका तबाह कर दिया ना। तो बोले के खेती वाले को चाहिए कि वो इस बकरी वाले को अपना खेत दे दे ताकि वो फिर से उसे पहली हालत पर ले आए, और तब तक यानी वो पूरा खेत साफ करने तक, वो फिर से उगाने तक, फिर से यानी खेती अच्छी हरी भरी जैसे पहले थी वैसी हो जाने तक, वो बकरियों वाले की बकरियां खेत वाले के पास रहेंगी, बकरी वाले की बकरियां किसके पास रहेंगी, खेत वाले के पास रहेंगी, और वो उससे फायदा उठाएगा, उसके दूध से, उसके ऊन से फायदा उठाएगा। और इसको क्या करना है, खेत वाले को सजा, बकरी वाले को सजा क्या है कि वो बकरियों का फायदा नहीं उठा सकता, और उसे क्या करना है, खेती में सारा काम करना है और पहले जैसी खेती उसको बना के दे देना। जब पहले जैसी खेती लहलहाने लगेगी तो उसके बाद उसको बकरियां वापस मिल जाएंगी। तो सुबहान अल्लाह, कितना प्यारा फैसला था, जबरदस्त फैसला था।
तो अल्लाह ताला ने, देखिए वालिद को भी अल्लाह ने यानी हिकमत दी और इल्म दिया, बेटे को भी हिकमत और इल्म दी, लेकिन अल्लाह सुबहानो ताला ने यानी उसको यानी मतलब एक ऐसे नहीं कि मतलब हम ये नहीं समझना कि किसी एक को अल्लाह ने इल्म और हिकमत अता किया तो दूसरा वो फैसला नहीं कर सकता, ऐसे नहीं सोचना। इसीलिए तो हमारे इस्लाम में मजलिसे शूरा बैठती है, कोई भी फैसले के लिए खाजी फैसला देता है, सही है, सुनाता है फैसला सही है, लेकिन एक मजलिस बैठती है, मजलिस बैठती है, एक खाली खाजी का फैसला नहीं रहता बल्कि साथ में और भी उलमाए दीन होते हैं, और भी इंटेलेक्चुअल्स होते हैं जो के अपने अपने मशवरे देते हैं और एक मुत्तफ़ा फैसला खाजी सुनाता है। तो ये बेहतरीन निज़ाम, ये बेहतरीन निज़ाम है इस्लाम का निज़ाम, अगर हर जगह ये कायम हो जाए, नेक और मुत्तकी परहेजगार लोग फैसले करने बैठे। खाजी से मुराद अपने पास के खाजी नहीं, जो अपने पास के खाजी कैसे होते हैं वो वाले खाजी नहीं, खाजी वो जो अदल व इंसाफ करने वाला और बेहतरीन मुत्तकी परहेजगार इल्म वाला हिकमत वाला। अब मुत्तकी परहेजगार बनेगा तो अल्लाह ताला जरूर इसे हिकमत अता करेंगे और इल्म की जुस्तजू उसके अंदर रहेंगी तो फिर अल्लाह ताला मजीद उसे इल्म से नवाजेंगे। तो बहरहाल ये कि ये बड़ा जबरदस्त तरीका था पहले, इस तरीके से वो लोग फैसले करते थे अल्लाह ताला की मदद से। और फिर क्या हुआ कि ये बेहतरीन फैसला उन्होंने किया सुलेमान अलैहि सलाम ने, तो अल्लाह ताला बता रही वह कुल्लन आतीना हुक्मन व इल्मन, हमने तो हाँ हमने तो हर एक को हिकमत और इल्म से नवाजा। और फिर सुलेमान अलैहि सलाम की खासियत बताई ना कि मतलब उन्होंने अब वालिद से ज्यादा होता ना कि मतलब एक वालिद जिस कारोबार में होते हैं, बच्चा आया नौजवान तो क्या करता है और भी उसको निखारता है, तो ये दुनिया का उसूल है, शुरू से है ये, और निखारता है। अच्छा था वालिद का कारोबार जमा हुआ, अगर बच्चा नेक है और अच्छी आदत तो अतवार का है तो क्या करेगा, और एहसन उनको यानी वालिद के काम को और एहसन तरीके से उसे निभाएगा। और अगर निकम्मी है औलाद, नाफरमान है अल्लाह ताला की और माँ बाप की, तो फिर जो पोजीशन वालिद ने बनाया, चाहे कारोबार में हो, चाहे नाम में हो, चाहे क्या कहते हैं उसे ओहदे में हो, चाहे जिसमें भी हो, यानी कारोबार में हो या पोजीशंस में हो, जिसमें भी हो, शोहरत में हो, इज्जत में जो कमाई वालिद ने, कहते ना कि अरे बेटा क्या क्या निकला, ये तो कमबख्त इनसे सारी अपने वालिद की इज्जत मिट्टी में मिला दी, भले वालिद तो बड़े इज्जतदार थे माशाल्लाह, कैसे निकम्मा निकला ये कि इसने सारी वालिद की इज्जत को फरामोश कर दिया, तार तार कर दिया। अब नेक औलाद होती है तो सुबहान अल्लाह क्या करती है, वो अपने वालिद का नाम और रोशन करती है। तो वैसे ही दाऊद अलैहि सलाम की औलाद सुलेमान अलैहि सलाम थे और सुलेमान अलैहि सलाम ने क्या किया, सुबहान अल्लाह, और रोशन किया अपने वालिद के यानी काम को, अल्हम्दुलिल्लाह अहसन तरीके से और निभाया। और फिर क्या हो गया कि अल्लाह तबारक तआला ने उन दोनों को भी, अल्लाह तआला कहते हैं मैंने हर एक को हिकमत और इल्म अता किया था, तो अब जब एक से बढ़कर एक निकलते हैं वो कब निकलते हैं मेरी बहनों, जब हम अपनी औलाद को नेक बनाएं, ऐसे नेक बनाएं कि वो हमसे भी आगे निकले, जितना काम हम कर रहे हैं, जितने दीन में हम हैं उससे ज्यादा वो लोग दीनदार बने, तो वैसे हम तैयारी कर रहे हैं अपने औलाद की, है ना। ये सबक हमने यहाँ पर लिया। आगे देखिए अल्लाह तआला फरमाता है वसखरना मा दाऊद जिबाल, और हमने क्या किया था दाऊद को ताबे कर, दाऊद के ताबे हमने पहाड़ कर दिए थे। युसब्बिहना वत्तैर, जो तस्बीह करते थे, और तैर भी परिंदे भी, वकुन्ना फाइलीन, और हम ही करने वाले थे, यानी अल्लाह ताला का ही ये महज करम था। अब वहां पर उन्होंने जो फैसले किए, पिछले हमने अभी दाऊद अलैहिस्सलाम सुलेमान अलैहिस्सलाम का पढ़ा, तो वहां पर उन्होंने जो फैसले किए वो फैसले किसने मदद की, अल्लाह ने। अब यहाँ पर भी दाऊद अलैहि सलाम को जो क्या कर रहे हैं अल्लाह सुबहान तआला, दाऊद अलैहि सलाम को इल्म से नवाजे हैं, हिकमत से नवाजे हैं, दाऊद अलैहि सलाम को इल्म से हिकमत से नवाज, और क्या किया उनको, दाऊद अलैहि सलाम के ताबे अल्लाह ने क्या किया, पहाड़ कर दिया था, जो तस्बीह करते थे, और परिंद भी, चरिंद परिंद भी तस्बीह करते थे अल्लाह सुबहान तआला की। तो ये भी किसने किया,
अल्लाह ताला बता रही वो हम ही करने में कुन्ना फाइलीन, हम ही जिनकी मदद करते थे। और ये कैसे थी, सुभान अल्लाह, ये रिवायात में आता है पहाड़ उनके ताबे हो गए थे और परिंद भी उनके ताबे हो गए थे। तो रिवायात में आता है कि जब ये तिलावत करते अल्लाह के कलाम की, कौन, दाऊद अलैहि सलाम, दाऊद अलैहि सलाम जब अल्लाह के कलाम की तिलावत करते थे तो सारे पहाड़ों में आवाज गूंजती थी। यानी ऐसी, देखिए एक इंसान यानी बगैर माइक के दूर दूर तक अपनी आवाज को नहीं पहुंचा सकता, लेकिन दाऊद अलैहि सलाम इस कदर यानी प्यारे इल्हान के साथ, यानी इल्हान उनका इतना प्यारा था, इतने जबरदस्त उनकी किरात थी, इतना जबरदस्त वो पढ़ते थे बड़े प्यारे अंदाज से कि सारे पहाड़ों में, सारी पहाड़ों में वो आवाज गूंजती थी। इसीलिए कहते हैं ना, आज भी हजारों साल बाद आज भी लोग याद करते हैं दाऊद अलैहि सलाम को और कहते हैं कोई अच्छी किरात करता है, बहुत प्यारे अंदाज से पढ़ता है, तो कहते हैं वाह सुभान अल्लाह, अल्लाह ने लहन दाऊदी से अदा की, लहन दाऊदी में से इसे दिया। यानी दाऊद अलैहि सलाम की जो खूबी थी वो खूबी में से इसको भी कुछ अता कर दिया अल्लाह ने। ये कहते हैं ना लहन दाऊदी, कहते हैं। तो बहरहाल ये कि दाऊद अलैहि सलाम बड़े प्यारे अंदाज से तस्बीह करते थे और इतनी प्यारी आवाज से अल्लाह का कलाम पढ़ते थे तो पहाड़ भी उनके साथ पढ़ने लगते और परिंद भी रुक जाते थे। परिंदे दाऊद अलैहि सलाम की आवाज, प्यारी आवाज को सुनकर अल्लाह की तस्बीह वो भी करने लगते थे, परिंदे भी अल्लाह की तस्बीह करने लगते थे, उनकी आवाज में आवाज मिलाते थे, सुभान अल्लाह। ये अल्लाह ने नेमत उनको दी थी, किसको, दाऊद अलैहि सलाम को। और क्या दिया, हमने उसे तुम्हारे लिए लिबास बनाने की कारीगरी सिखाई ताकि लड़ाई के जरर से तुम्हारा बचाव हो। और क्या दिया, लोहा दिया, व अल्लमनाहु सनअता, सनअता लबूसिन, और तालीम दी बनाने की, क्या, कारीगरी कराने की, किस चीज की, लिबास की, ऐसा लिबास जो लड़ाई के नुकसान से तुम्हें बचाता हो। पिछले हमने पढ़ा था ना हदीद, लोहा, पिछले जो हमने जिक्र पढ़ा था दाऊद अलैहि सलाम का, उसमें अल्लाह ने फरमाया था कि वो दाऊद अलैहि सलाम को अल्लाह ने लोहा दिया था, वो लोहा आपके पास नर्म हो जाता था और वो नर्म लोहा आप क्या करते थे, उससे जंग में लड़ने का ड्रेस बनाते थे। हजारों साल पहले की बात है ये। तो फिर अल्लाह ताला बता रही, फहल अंतुम शाकिरून, क्या तुम शुक्रगुजार बनोगे। यानी इतनी नेमतें मैंने, इतने जमाने दराज से नेमतें इंसान को अल्लाह सुब्हान ताला देता आ रहा है, देता आ रहा है, अब ये नेमतों को लेकर बंदे को चाहिए कि वो अल्लाह का शुक्रगुजार बने। तो इस नबी के इस वाक़े से, यानी दाऊद अलैहि सलाम को अल्लाह ने ये सब अता किया था, हदीद उनको, लोहा उनको अता किया, उसके जरिए से वो लबास बनाते, तो आज भी लोहे से कई चीजें ऐसी बनती हैं, जंगी हथियार, जंगी चीजें जो जंग में काम आती है, जंग में काम आने वाले तकरीबन चीजें लोहे से पड़ती है। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये इल्म तुम्हें किसने दिया, दाऊद अलैहि सलाम से आपने सीखा, सही, दाऊद अलैहि सलाम को वो इल्म किसने दिया, अल्लाह ने दिया ना, तो फिर तुम्हें शुक्रगुजार होना चाहिए कि अल्लाह ने तालीम से नवाजा, इंसान को बतलाया कि तुम क्या कर सकते हो, क्या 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 चीजें तुम्हारे लिए हमने जमीन में उतारी है। फिर आगे सुलेमान अलैहि सलाम के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है, व सुलेमान अर्रीह आसिफतन तजरी बिअम्रिही इलल अर्दी, यानी हमने तुंद तेज हवा को सुलेमान के ताबे कर दिया। अब जैसे पहाड़, परिंदे दाऊद अलैहि सलाम के लिए ताबे हो गए थे ना, तो सुलेमान अलैहि सलाम के ताबे क्या कर दिया अल्लाह ने, इन वो अपने आया ने सल्तनत समेत, यानी पूरे सल्तनत वाले उनके मतलब वजीरा सब तख्त पे बैठ जाते थे और जहां भी चाहते थे वो लोग महीनों की मुसाफहत को क्या करते थे, लम्हों में तय कर लेते थे, हवा आपके आपके तख्त को उड़ा कर ले जाती थी। देखिए हम क्या समझते हैं कि तरक्की अब हुई, अब लोग मतलब हवा में उड़ा, नहीं, पहले भी उड़ते थे, ये अल्लाह का करम था, महज अल्लाह का करम था। सुलेमान सलाम के दौर में ये था कि जो उनके फरमान के मुताबिक इस जमीन की तरफ चलती थी हवा,
जहां हमने बरकत दे रखी थी और हम हर चीज से बाखबर और दाना है। यानी सुभान अल्लाह, वो बरकत वाली जमीन कौन सी थी मेरी बहनों? वो बरकत वाली जमीन हमेशा याद रखिए, जब कभी भी अल्लाह ताला ने बरकत वाली जमीन कहा कुरान में, तो वो बरकत वाली जमीन शाम की है, मुल्क शाम की। मुल्क शाम एक ऐसा मुल्क जहां पर अंबिया का मस्कन है, तो वो जितने भी यानी मतलब एक अंबिया गुजरे थे, वो बरकत वाली जमीन पर अल्लाह तबारक व ताला ने उनको मबूस किया था। और अल्लाह ताला फरमा रही कि अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहि सलाम के ताबे हवा को कर दिया था। अब जब मेरी बहनों, हम तो नसीहत नहीं लेते कुरान से, नऊजु बिल्ला, सो कॉल्ड मुस्लिम्स, हमसे मुराद हमारे मुसलमानों में कई लोग जो सिर्फ नाम के मुसलमान हैं, नाम के मुसलमान हैं, वो इससे नसीहत नहीं लेते। नसीहत दो किस्म की होती है, एक वो होती है दुनियावी फायदा उठाने वाली नसीहत, और एक नसीहत वो होती है जो दुनिया और आखिरत दोनों में फायदा उठाने वाली नसीहत। अब काफिर है, काफिर को तो आखिरत के ऊपर यकीन ही नहीं है, तो वो क्या करेगा? काफिर को आखिरत पर यकीन ही नहीं है, तो वो क्या करेगा? वो अल्लाह मुस्तहान, वो क्या करेगा? काफिर को यकीन नहीं है ना आखिरत के ऊपर, तो आखिरत की कामयाबी नहीं नहीं सोचेगा, लेकिन दुनिया की कामयाबी वो निकाल लेता है कुरान से। मिसाल के तौर पर, जब लोगों ने ये पढ़ा, जब लोगों ने कुरान में ये पढ़ा कि देखो, कोई हवा अगर हम मुसक्कर करते हैं, हवा को, हवा का रुख हम देखकर उस हिसाब से चलते हैं हवा को, या फिर मुसक्कर करते हैं, तो हम अपना यानी हवा में इंसान उड़ सकता है। अब ये टेक्निक जो अल्लाह ने यहाँ पर बताई, सुलेमान अलैहि सलाम के ताबे अल्लाह ने तो कर दिया था हवा को, तो वो किस टेक्निक से जाते थे, किस तरीके से जाते थे, ये मौजिज़ा नबी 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 था, या और भी यानी मतलब ये कि उसमें इल्म, देखिए मौजिज़ात में भी इल्म पिन्हा होता है, छुपा हुआ होता है, तो ये अल्लाह तबारक व ताला ने हमें दिया। तो फिर हमें, देखिए मेरी बहनों, हमें चाहिए कि एक एक चीज से, जैसे कि सुलेमान अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने ये वस्फ दिया था, ये आपकी मतलब खासियत थी, क्या थी कि आप, हवाएं आपके ताबे हो गई थी, और तमाम उमरा और शुअरा यानी पूरे अपनी टीम को लेकर तख्त पे बैठ जाते थे, और तख्त उड़ा से उड़कर दूसरे मकाम पर यानी महीनों की मुसाफहत लम्हों में तय कर लेते थे। तो देखिए, एक बड़ी नसीहत आपको बताऊं इससे, जब इंसान के पास कोई चीज आ जाती ना जो एकदम किसी के पास नहीं है, उसी के पास है वो, तो वो क्या करने लगता? उड़ने लगता। देखो भाई, अल्लाह ने तो मुझे ये दे दिया, ये दे दिया, और क्या करने लगता? नऊज बिल्ला, नाफरमानी करने लगता। अब देखिए, इसके बरअक्स हम यहां पर देखते हैं सुलेमान अलैहि सलाम की जिंदगी, कि वो भी इंसान ही थे ना, लेकिन उन्होंने अल्लाह की ऐसी फरमाबरदारी की कि उतनी नेमतें मिलने के बावजूद वो अकड़े नहीं, इतनी नेमतें मिलने के बावजूद उन्होंने फख्र तकब्बुर नहीं किया, बल्कि खूब अल्लाह ताला की फरमाबरदारी की, और खूब सर्व किया नेशन को, यानी मतलब ये कि उनके जो मुल्क था, उनको जिस जिस जगह पर वो जाते थे, जहां जहां उन्होंने अपनी हुकूमतें कायम की थी, तो वहां पर अमन अमान को कायम किया, लोगों की खिदमत की। जैसा कि आगे आ रहा, देखिए इसी तरह बहुत से शयातीन भी अल्लाह ने उनके काबू में कर दिए थे, ताबे में कर दिए थे। वमिन शयातीन मई यगूसूना लहू व यअमलून अमलन दून दालिक, यानी वो गोते लगाते थे, यानी मतलब ये कि तैर तैर कर, यानी मतलब उड़ उड़ के कामा करते थे शयातीन भी, उनके शयातीन को भी अल्लाह ताला ने ताबे कर दिया था, किसके? सुलेमान अलैहि सलाम के। और इसके सिवा भी बहुत से काम वो शयातीन उनके करते थे, जिन्नात, वो सुलेमान अलैहि सलाम के हुक्म से समंदरों में गोते लगाते, मोती जवाहर निकाल निकाल के लाके सुलेमान अलैहि सलाम को देते थे। ऐसी दीगर इमारती काम है, कुछ भी बड़ी बड़ी इमारतें बनाना है, वो फलां करना, वो तमाम काम जिन्नात से लेते थे। तो ये किसके लिए बनाते थे? सारी इमारतें, सारे मुसाफिर खाने, बड़े बड़े ये तमाम लोगों के लिए करते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम, इतनी मेहनत, जो इतनी बड़ी सल्तनत को संभालते हुए बेहतरीन तरीके से उन्होंने अपना सलाहियतें जो अल्लाह ताला ने उनको दी थी, अल्लाह ताला ने उनको जो नेमतें दी थी, अल्लाह ताला ने उनको जो मुआजिजात दिए थे, वो तमाम का उन्होंने सही इस्तेमाल किया।
इसीलिए तो अल्लाह ताला ने कुरान में जिक्र करके फरमाया ना, देखो तुम्हारे लिए सुलेमान के अली सलाम की जिंदगी में तुम्हारे लिए दर्स नसीहत है कि जो नेमतें अल्लाह ताला हमको दे रहा है उसमें क्या करना चाहिए मेरी बहनों, हमें गौर और फिक्र करते हुए अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए उस नेमत को बेहतरीन तरीके से नेमत देने वाले की मर्जी के मुताबिक उसे इस्तेमाल करना है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये सबक हमने सुलेमान अलैहि सलाम के जिंदगी से सीखा। आगे आता है अय्यूब अलैहि सलाम का जिक्र। व अय्यूब इद नादा रब्बहु अन्नी मस्सनी अद्दुर व अंत अरहमुर राहिमीन। ये टिक कर लीजिए, दुआ क्या है? अन्नी मस्सनी अद्दुर व अंत अरहमुर राहिमीन। आप क्या कर सकते हैं? रब्बी अन्नी मस्सनी अद्दुर व अंत अरहमुर राहिमीन भी कह सकते हैं, या फिर इतना भी ये दुआ का इतना टुकड़ा ले सकते हैं कि अन्नी मस्सनी अद्दुर व अंत अरहमुर राहिमीन। बड़ी प्यारी दुआ है। अभी दुआ कब की थी अय्यूब अलैहिस्सलाम ने? तकरीबन आप सबको पता है इनके बारे में, तकरीबन सबको पता है अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में कि सूरह सौद में भी आया, सूरह सौद में भी ये जिक्र आया है अय्यूब अलैहिस्सलाम का, जो हम अगले यानी रुकों में पढ़ेंगे इंशाल्लाह, अगले अपने सूरतों में पढ़ेंगे सूरह सौद में। और पिछले भी आया अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने अलग अलग अंदाज में अलग अलग मर्तबा हमें अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में बताया। अब यहाँ पर जो अल्लाह सुब्हान ताला बता रहा है, अल्लाह पाक कहते हैं कि अय्यूब की उस हालत को याद करो जब उसने पुकारा था, और अल्लाह ताला कहता है कि हमने सुन ली उसकी दुआ और जो दुख उसे था उसे दूर कर दिया, और उसको अहलो अयाल भी अता फरमाए, बल्कि अपनी खास मेहरबानी से उनके साथ वैसे ही और भी अता किए ताकि सच्चे बंदों के लिए ये सबब नसीहत हो। तो ये मेरी बहनों क्या था अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाकया, थोड़ा सा देखते हैं। अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने साबिर कहा, कुरान मजीद में अय्यूब अलैहिस्सलाम को साबिर का यानी वो सब्र करने वाले थे, सख्त आजमाइशों में भी अल्लाह ताला ने उन्हें डाला तो उन्होंने क्या किया? सब्र और शुक्र का दामन नहीं छोड़ा। मेरी बहनों आपको बताऊं इनके बारे में, अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में, कि अय्यूब अलैहिस्सलाम पहले यानी बहुत उनके पास माल और दौलत थी, बहुत ज्यादा औलादें थी उनकी, और बहुत ज्यादा माल दौलत, बीवियां थे, बच्चे थे बहुत ज्यादा, और बड़े बड़े महल और बहुत सारे माल और दौलत उनके पास था, और अल्हम्दुलिल्लाह नेक थे, बड़े नेक थे और नेकी पर कायम भी थे। फिर अल्लाह ने क्या किया? आजमाया। कैसे आजमाया? बीमारी देकर। जिस्मानी सेहत उनकी चली गई थी। अब बाज लोग कहते हैं नऊज बिल्ला, ओ अय्यूब अलैहि सलाम इतने बीमार पड़ गए थे, कीड़े पड़ गए थे बड़े, नऊज बिल्ला, अस्तगफिर अल्लाह लजीम, ऐसी बातें नहीं करना। कोई कीड़े नहीं पड़े थे, नहीं बोलना ऐसा। अंबिया की ये शान नहीं है कि उनके जिस्म को अल्लाह यानी मरने के बाद नहीं छूने देता अल्लाह ताला, कीड़ों को तो जिंदा में जिंदा रहने में कैसे छूने देगा। कीड़े नहीं पड़े थे नऊज बिल्ला उनके जिस्म में, ये इसराइली रिवायात हैं, उसको नजरअंदाज करें, गलत बात है, नहीं बोलना चाहिए। क्या बोलेंगे? सिर्फ बीमार, जितनी हमें इतला दी गई बस उसी के ऊपर इक्तफा करें, यहां से वहां से रिवायत को नहीं ले। कोई हदीस, सही हदीस में कोई सराहत के साथ ये नहीं मिलता कि अय्यूब अलैहिस्सलाम को क्या बीमारी हुई थी, बस बीमार थे बस। अब वो बीमार थे और वो बीमारी की वजह से उनके कारोबार पूरे मांद पड़ गए थे। फिर क्या हो गया कि बच्चे बच्चे बच्चों का इंतकाल हो गया, बच्चे उनसे दूर हो गए, और फिर बीवियां भी छोड़ के चली गईं, या किसी का इंतकाल हो गया, होते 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 सारा शिराजा उनका बिखर गया, जो हरा भरा उनका उनकी जिंदगी थी वो सारी खुश्की में तब्दील हो गई। औलाद चली गई, सेहत खत्म हो गई, बीवियां चले गए, लोग आने लगे उनके पास। अब ये चीज अल्लाह ने आजमाइश के लिए उनको दी थी, ये आजमाइश थी उनके साथ। अब हमारे पास क्या कहते हैं, अगर कुछ रहा तो क्या करेगी, देखो पूरा ऐसा हो गया, पूरे बर्बाद होके रह गए, कुछ ना कुछ तो गलती करे थे होंगे, नऊज बिल्ला। लोग क्या समझते हैं, सिर्फ यानी अल्लाह ताला जब देता है सिर्फ उसी वक्त अल्लाह राजी रहता है, जब नहीं देता बंद कर देता रिस्क, तो समझते हैं कि अब राजी नहीं है हमसे इसीलिए बंद कर दिया। नहीं, ऐसा नहीं है, अल्लाह आजमाने के लिए भी करता है। जैसे कि यहाँ पर अय्यूब अलैहिस्सलाम को आजमाने के लिए अल्लाह ने सारी चीजें ले ली। अब देखिए हमारे लिए बड़ा इसमें सबक, बहुत बड़ा सबक,
और जबरदस्त पॉइंट मेरी बहन, गौर से सुनिए और बेहतरीन तरीके से इसे अपने जहन नशीन कर लीजिए। क्या कहते हैं अल्लाह सुब्हान व तआला, इसने अय्यूब ने जब पुकारा अपने परवरदिगार को, देखिए इतनी जब बीमारी हो गई, इतना मतलब औलाद छिन गई, सब हो गया, वावेला नहीं बचाया आपने। हाँ, बड़ा सबक हमारे लिए क्या है इसमें, हाय वावेला नहीं बचाया कि अरे मेरे साथ ऐसा हो गया, मेरे साथ ऐसे हो गया, मेरे साथ ऐसे, हम आप रहे तो ऐसे करते हैं ना, अल्लाह क्या कर दिया मेरे साथ, अल्लाह पहले मैं इतना अच्छा थी, मेरे साथ ये था, मेरे साथ वो था, अल्लाह तू क्यों कर दिया, नऊज़ु बिल्लाह अस्तग़फ़िर अल्लाह, वावेला मचाने लगती हैं। ख्वातीन हो या मर्द हजरात हो, डिप्रेशन का शिकार हो जाते, अरे मैं को अच्छी इज्जत की ठाट की जिंदगी थी भाई, अल्लाह ताला मेरे को ऐसा कर दिया, ऐसा कर दिया, और नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह की नाशुक्री करने लगते हैं। हमें सबक मिलता है कि नाशुक्री नहीं करना है। अच्छा, मांगा भी तो देखिए, जब कहते हैं पिछले रवायत में, हमने पिछले भी हमने पढ़ा था ना यूब अलैहि सलाम का जिक्र, तो उसमें क्या पढ़ा था कि हदीस में आता है कि उनकी अहलिया ने उनसे कहा कि देखो अल्लाह ने तुमको इतना, यानी इतना नवाजा था, फिर अल्लाह ने ले भी लिया ना, तो फिर उससे दुआ करो ना कि वो वापस दे दे। तो बोले कि मुझे शर्म आती है, मुझे शर्म आती है कि ऐसे इतने सालों अल्लाह ने मुझे ऐश इशरत में रखा, और जब अल्लाह ने छीना तो फिर वावेला मचाऊं, बोलूं कि अल्लाह दे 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 देना, नहीं छीन नहीं छीन, नहीं बोलूंगा मैं, बोले। लेकिन दुआ दुआ तो करनी है, शिकवा शिकायत नहीं करनी, लेकिन दुआ तो करनी है। अब ऐसा नहीं कि मतलब सबर, इतना सबर से बैठे कि अल्लाह से इतनी मांग रहे, ऐसा भी नहीं है। ये भी सबक हमें मिलता है, ये भी सबक हमें मिलता है कि आपको दुआएं करनी है। ऐसा नहीं कि सबर के साथ आपको कुछ बोलना ही नहीं है, दूसरों के सामने नहीं बोलना, अल्लाह के सामने, और अल्लाह के सामने भी कितनी अदब से। देखिए यहाँ पर मिसाल अय्यूब अलैहि सलाम की, कहते हैं अन्नी मस्सनी दुर व अंता अरहमुर राहिमीन, ऐ परवरदिगार मुझे ये बीमारी पहुंची है और तू अरहमुर राहिमीन है। सुभान अल्लाह, कितना प्यारा अंदाज है। ये नहीं कर रहे कि मेरी बीमारी को दूर कर दे, वो कर दे, फला कर दे, ये अल्लाह मेरे लिए ये कर दे वो कर दे, नहीं बोल रहे, मुझे तकलीफ पहुंची, तू अरहमुर राहिमीन है। देखिए कैसे मुअद्दिबाना अंदाज से, कैसी ताजीम के साथ अल्लाह से मांग रहे हैं। और यहाँ पर और एक भी पॉइंट है हमारे लिए कि अस्माओ सिफात को पुकार कर, अल्लाह ताला की अस्माओ और सिफात के साथ जब उसको पुकारा जाता है तो वो रब दुआओं को कबूल करता है। जैसा कि अय्यूब अलैहि सलाम ने दुआ की थी, अरहम और राहिमीन की जो सिफत है उस सिफत को अल्लाह ताला ने, रहीमी की जो सिफत है अल्लाह ताला की उस सिफत को, अल्लाह ताला की उस सिफत को दुआ के दौरान इस्तेमाल किया, कहा कि ए अल्लाह मुझे तकलीफ पहुंची है, तू अरहम और राहिमीन है। अस्माए हुसना के जरिए से दुआ मांगी, तो अल्लाह ने क्या किया, फस्तजबना लहू, अल्लाह कहता है कि हमने सुन ली उसकी। यानी जब बंदा अल्लाह से दुआ करता है और आजिजी के साथ, मिन्नत समाजात के साथ, एहतियात के साथ, ऐसे नहीं कि वावेला मचा रहा है, दुआ भी कर रहा है तो कह रहा है कि तू अल्लाह मेरे साथ ऐसा नहीं करना था, ये है वो, अल्लाह को भी नहीं बोलना ऐसा, नऊज़ु बिल्ला। दुआ करते वक्त एहतियात से आप उस रब से मांग रहे हैं जो अल्लाहु अकबर है, सब में बड़ा है, तो उसके अस्माओ सिफात के साथ उसे मांगे और अपनी नियमतों का एतराफ करें। जितनी नियमतें अल्लाह ने दी हैं उन नियमतों का एतराफ करें, पिछला भी दिया था एतराफ करें, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे बहुत नियमतों से नवाजा, अब देखिए अल्लाह मुझे तकलीफ पहुंची है और तू अरहम अर्राहिमीन है, तू जैसे हमेशा मुझ पर रहम करते आया, बस तू अरहम अर्राहिमीन। कितना प्यारा अंदाज, यानी जामे दुआएं, जितनी दुआएं कुरान में आई हैं सुभान अल्लाह जामे है, यानी एक दुआ में आपको हजारों चीजें मिलेंगी, दरिया है जो कूजे में बंद कर दी गई, मुख्तसर अल्फाज में बेहतरीन बात कह जाना, वो दुआएं। तो क्या दुआ है, ये तकलीफ पहुंची है, आप अल्लाह से मांगना चाह रही, अल्लाह ये तकलीफ उससे नजात दे दे मुझे, तो कैसा प्यारा अंदाज है, रब्बी अन्नी मस्सनी अद्दुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन। अब ऐसी दुआ की अय्यूब अलैहि सलाम ने, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने उसकी सुन ली और जो तो उसे था उसे दूर कर दिया और उसको अहले आयाल भी अता कर दिया। देखिए जितनी चीजें अल्लाह ने उनसे छीनी थी ना आजमाइश के तौर पे, उन्होंने सब्र किया, थोड़े अरसा गुजरा, फिर अल्लाह ने तमाम चीजें उन्हें दे दी। फकशफना मा बिही मिन दुर्रिन,
وأعطيناه أهله مثلهم، يعني ना सिर्फ यानी दूर कर दिया बीमारी को, जो भी परेशानी थी उनकी, जो भी बीमारी थी उसको दूर करके उनको फिर अहलो अयाल भी अता किए, फिर अपनी खास मेहरबानी से उनके साथ वैसे ही और भी दिया, मिथलहुम माहुम रहमतन मिन इंदिना, और भी ज्यादा दिया, पहले से भी ज्यादा, और उनकी औलादें हुई पहले से भी ज्यादा, और उनके माल दौलत में इजाफा हुआ। तो किस लिए दिया? अल्लाह ताला फरमाता है ये रहमतन मिन इंदिना व जिक्रा लिल आबिदीन। किस लिए दिया, किस लिए दिया अय्यूब अलैहि सलाम को? ताकि सच्चे बंदों के लिए ये नसीहत बने। सुभान अल्लाह। इसीलिए तो मैंने कहा ना मेरी बहनों आपसे कि हम अगर अल्लाह के सच्चे बंदे हैं तो ये नसीहतें हासिल करेंगे। ये जितनी नसीहतें आप ले रही हैं ना कुरान से, तो ये नसीहतें हम उसी वक्त ले सकते हैं जब अल्लाह के सच्चे बंदे हों। अल्लाह ताला कहता है कि मैंने ये सामने ये वाकया तुम्हारे रख दिया अय्यूब अलैहि सलाम का। किस लिए रखा? क्योंकि ये जिक्रा है, ये नसीहत है किसके लिए? लिल आबिदीन, अल्लाह के सच्चे बंदों के लिए है। तो इंशाल्लाह हम अल्लाह के सच्ची बंदी बनेंगी और इस नसी इस जबरदस्त वाकये से हम ये नसीहत हासिल करेंगी कि अय्यूब अलैहि सलाम सब्र किए थे, मुझे सब्र करना। अब वो अय्यूब अलैहि सलाम की बीवी एक ही रह गई थी, उनको वैसा करे थे वो, यानी मतलब ये कि ऐसे ऐसे सवालात लोग करते हैं। बाजी ऐसा हुआ था कहते ना अय्यूब अलैहि सलाम के साथ, उनकी बीवी को मतलब नाराज हो गए थे तो ऐसा हुआ था ये था। अरे ये तमाम चीजें, कितने साल जिंदा रहे थे उन्होंने, कितने साल में क्या हुआ था, कितनी औलादें थी उनके, क्या कारोबार थे, ये सब पंचायत आपको नहीं करनी ना, ये सब आपको उसके वो डिटेल में नहीं जाना। जो डिटेल अल्लाह ने नहीं बताई वो डिटेल में आपको नहीं जाना है, बस इतना समझ लेना है कि उन्होंने सब्र किया, शुक्र किया, सब्र और शुक्र का दामन नहीं छोड़े, जरूर तरक्की करेंगे। आप चाहता ना इंसान तरक्की करे तो सब्र करे, शुक्र करे। सब्र में ऐसा नहीं कि मजलूम बना बैठा है कि अल्लाह मेरे साथ ऐसा हो गया ऐसा हो गया, सब मजलूम बनी बैठी है, नहीं। सब्र के साथ साथ शुक्र अदा करें, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह जो भी दिया मेरे रब ने अल्हम्दुलिल्लाह। और ये सब्र और शुक्र जो होता है, थोड़ी सी आजमाइश के बाद बंदे को क्या करता है, वो कामयाब कर देता है। सुभान अल्लाह। जैसे कि मिसाल हमने यहाँ पर पढ़ी, अल्लाह तबारक तआला ने ये मिसाल दे के कह भी दिया कि ये किस लिए हुआ, मिन इंदिना व ज़िक्रा लिल आबिदीन, ये बंदों की नसीहत का सबब बने। आगे इस्माइल अलैहि सलाम का जिक्र अल्लाह ने किया, व इस्माइल व इदरीस ज़ुल्किफ़ल, ये जिक्र करके अल्लाह ने कहा कि ये सब साबिर लोग थे। यानी जैसे अय्यूब अलैहि सलाम ने सब्र किया, इस्माइल अलैहि सलाम ने भी सब्र किया, इदरीस अलैहि सलाम ने भी सब्र किया, और ये ज़ुल्किफ़ल जो थे, असल ये ज़ुल्किफ़ल है, ये ज़ुल्किफ़ल के बारे में इख्तलाफ है कि वो नबी थे या नहीं थे। बहरहाल इतना एक नाम आ गया इनका, नबियों के साथ जिक्र किया है तो फिर इन्हें नबी ही कहेंगे। लेकिन इनका और डिटेल अल्लाह ने कुछ नहीं बताया, बस जुल्किफ्ल थे, एक बस थे। अब नबी थे क्या, कौन से पैगंबर थे, कौन से नबी थे, उनके वाकयात क्या थे, कौम क्या थी, वो सब छोड़ दीजिए। बस ये थे कि अल्लाह ताला चंद नाम लेकर कहता है, इस्माइल सलाम का नाम लेकर, इदरीस सलाम का नाम लेकर, जुल्किफ्ल का नाम लेकर कहता है कि ये भी साबिर बंदे थे, सब सब्र करने वाले। तो सब्र के साथ साथ शुक्र भी होना चाहिए मेरी बहनों, ये दो लाजिम व मलजूम है। सब्र करते हुए आप शुक्र भी करें, सब्र करते हुए ऐसे नहीं कि मजबूरी का नाम सब्र है, अब जान दो सब्र कर लेंगे, जान दो क्या है, यानी कोई मतलब कोई चारा ही नहीं है, अब सब्र करना ही करना है। तो वो मजबूरी का नाम जो सब्र है ना, वो वाला सब्र इनकी बात नहीं हो रही यहाँ पर। इख्तियारात रखते हुए बंदा, इख्तियार रखते हुए सब्र करता है तो वो सब्र सब्र है, यानी हराम हलाल हराम की तमीज नहीं करेगा तो वो कमा लेगा ना। लेकिन नहीं, बंदा क्या करता है, हलाल की ही सोचता है तो फिर सुबहान अल्लाह उसको सब्र करना पड़ता है शुक्र के साथ, तो फिर अल्लाह ताला अता करता है। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वा अदखलनाहुम फी रहमतिना इन्नहुम मिनल मिनस सालिहीन, और हमने इन्हें अपनी रहमत में दाखिल कर लिया, ये सब नेक लोग थे। यानी अल्लाह ताला दुनिया में भी सब्र शुक्र करने से नवाजता है
और अल्लाह ताला अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है। अल्लाह ताला ऐलान करता है कि हमने इन्हें अपनी रहमत में दाखिल कर लिया, ये सब लोग नेक थे। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम या रब्बी, अल्लाह हम सबको उनमें से बना दे जो नेक लोग थे और अल्लाह ताला ने उनको अपनी रहमत में दाखिल कर लिया था। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हमें भी अपनी रहमत में शामिल फरमा। आखिरी जिक्र आता है जुन्नून का। जुन्नून कौन थे? मछली वाले। अल्लाह पाक कहता है कि मछली वाले को याद करो जबकि वो गुस्से से चल दिया और ख्याल किया कि हम उसे पकड़ेंगे नहीं। यानी ये हुआ था ना, यूनुस क्या कहते हैं, यूनुस अलैहि सलाम ने बहुत ज्यादा कोशिश की, मेहनत की, उन्हें जुन्नून क्यों कहा गया? मछली वाले, क्योंकि मछली ने निगल लिया था ना उनको, तो इसलिए उनको जुन्नून कहा गया, मछली वाले। नून कहते हैं मछली को, जुन्नून मछली वाले। तो बोले कि यूनुस अलैहि सलाम अपनी कौम से नाराज होके क्या हुए थे, अजाब इलाही की धमकी देके निकल गए। अब एक गलती क्या हुई थी यूनुस अलैहि सलाम की, कि उन्होंने अल्लाह की इजाजत के बगैर अपना सफर शुरू कर दिया था। तो इस पर नकीर की अल्लाह ने, पकड़ा, क्या किया, जब वो जा रहे थे सफर करते हुए कश्ती में बैठ के, तो अल्लाह ताला ने उनको वहां से, कश्ती से नीचे पानी में डाल दिया गया उनको, और क्या हो गया, वहां पर मछली ने उन्हें निगल लिया। तो देखिए मेरी बहनों, अल्लाह की राह में जब आप हैं तो यहाँ पर हमें नसीहत ये मिलती है कि अल्लाह की राह में आप जब हैं तो अल्लाह की राह में जब आप हैं तो आपको क्या करना है, आपको सब्र के साथ रहना है। अगर थोड़ा भी सब्र का पैमाना छोड़ेंगे तो फिर अल्लाह ताला आपको आजमाएगा, जैसे कि यूनुस अलैहि सलाम को आजमाया था। कैसे आजमाया? कि मछली के पेट में वो चले गए थे। मुख्तसर सा वाकया पता है ना सबको, पिछले भी हमने पढ़ा था ये वाकया कि कश्ती में जा रहे थे तो बोले कि मतलब कश्ती तूफान में घिर गई, तो लोगों ने खुरा डाली कि मतलब हमने कोई ना कोई अल्लाह का नाफरमान है, जो मतलब उसको अगर हम निकाल देंगे कश्ती से तो फिर अल्लाह तूफान से बचा लेगा। यानी तूफान क्यों आ रहा है? क्योंकि हम में से कोई इस यानी मतलब ये कि एक कश्ती में से, पहले तो उन्होंने क्या किया था, सामान ज्यादा हो गया, सामान तो गिर जाएंगे तो कश्ती डूब जाएगी, तो सामान पहले फेंके थे। उसके बाद बोले कि नहीं अभी भी बैलेंस नहीं हो रहा, बोले कि एक शख्स को फेंकना ही फेंकना है इसमें, अब किसको फेंकेंगे? तो उन्होंने कुरानदाजी दी, कुरानदाजी डाली और कहा कि ये खुरा में जिसका नाम निकलेगा हम उसे फेंक देंगे। हालांकि वो नहीं चाहते थे कि यूनुस अलैहि सलाम को फेंके, देखने में बड़े शरीफ नबी थे ना, सुभान अल्लाह, तो बड़े शरीफ दीनदार नेक नजर आ रहे हैं, हम तो नहीं फेंकना चाह रहे थे लेकिन खुरा में नाम निकला तो लिहाजा फेंकना ही है, और उन्होंने क्या किया, फेंक दिया। और ये सब अल्लाह की तरफ से था, ये सब अल्लाह की तरफ से था, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको आजमाया। अल्लाह ताला ने उनको आजमाया कैसे, कि मछली के पेट में वो चले गए और वहां पर उन्होंने आवाज लगाई, क्या लगाई, कि फनादा फिर जुलुमात, अंधेरों में, यानी मछली के पेट में थे ना अंधेरों में, तो उन्होंने क्या कहा कि अल्लाह इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह तेरे सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, तेरी जात पाक है और मैं जालिमों में से हूं। यानी उन्होंने एतराफ कर लिया अपने गुनाह का कि मैं छोड़ के नहीं जाना चाहिए था मुझे कौम को, अल्लाह मैंने जो गुनाह किया है अल्लाह मैं उसका एतराफ करता हूँ, कहा कि मैं जालिमों, इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, मैं जालिमों में से हूँ। जब उन्होंने दुआ की, देखिए गलती हर एक से होती, इंसान है ना, पैगंबरों को भी अल्लाह ने इंसानी बनाया, इंसान से गलती होती, जब गलती हो गई तो इंसान को क्या चाहिए कि वो अल्लाह ताला से दुआ करे, तौबा करे, अल्लाह ताला से दुआ करे, जैसा कि यूनुस अलैहि सलाम ने भी दुआ की थी। तो फिर अल्लाह ने क्या किया, उनको कबूल कर लिया, हमने उसकी पुकार सुन ली और उसे गम से निजात दे दी, और हम ईमान वालों को इसी तरह बचा लिया करते हैं। ईमान वालों को, यानी जो ईमान लाता है और अल्लाह ताला की इबादत को नहीं छोड़ता, अल्लाह ताला कुछ उसको यानी सजा भी देता है तो तभी भी वो आजमाइश में डालता है, तो तभी भी वो क्या करता है, अल्लाह ताला का की रहमत से नाउम्मीद नहीं होता, अल्लाह से दुआ करता है और कहता है कि अल्लाह ने कहा ना मेरी बहनों, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, तुम अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं हो, आओ अल्लाह की तरफ। तो फिर यूनुस अलैहि सलाम भी अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हुए, पलटे, बोले कि अल्लाह ताला मुझे माफ कर दे और इस कर्ब से मुझे नजात दे दे। अल्लाह ने भी नजात दे दिया, बचा लिया अल्लाह ने यूनुस अलैहि सलाम को। वैसे ही जकरिया अलैहि सलाम ने भी दुआ की थी,
कि जकरिया को याद करो, जब इसने अपने रब से दुआ की कि ऐ परवरदिगार मुझे तन्हा ना छोड़, तो सबसे बेहतरीन वारिस है। तो जकरिया अलैहि सलाम के बारे में भी हमने पिछला डिटेल में पढ़ा था सूरतुल मरियम में। तो उन्होंने कैसे मतलब दुआ की थी, तो अल्लाह ने क्या की, दुआ को कबूल करके क्या किया था, उनको यहिया की खुशखबरी दी थी। तो अल्लाह पाक फरमाता, फस्तजबना लहू, हमने उसकी भी दुआ कबूल की, ववहबना लहू यहिया, और उन्होंने जकरिया अलैहि सलाम को यहिया अलैहि सलाम पैदा हुए थे जब उन्होंने दुआ की थी। और हालांकि उनकी बीवी बांझ थी, और ये बुजुर्ग लोग नेक कामों की तरफ जल्दी करते थे। यानी अल्लाह ताला उनका ये वस्फ बता रहे हैं मेरी बहनों यहाँ पर, इन नेक लोगों का, कि ये नेकियों में जल्दी करते थे। जैसा कि मरियम अलैहि सलाम को देखा, फौरी वही दुआ की, अल्लाह मुझे भी नेक औलाद दे दे, यानी दुआ करने में पीछे नहीं हटे, फौरी दुआ कर दिए मरियम। ये नहीं देखे कि अरे मैं बूढ़ा हूं, ऐसा मतलब मेरी बीवी भी बांझ है, होता कि नहीं, कि हम सोच सोच के दुआएं करते ना, तो वैसे नहीं करना। यहाँ पे ये नसीहत हमें मिली कि फौरी फौरी नेकी का काम जल्दी करते थे, जल्दी करना है नेकी काम, टिक कर लीजिए, टिक कर लीजिए, कि इन्नहुम कानू युसारिऊना फिल खैरात, बेशक वो लोग ऐसे थे नेक लोग, ये जितने अंबिया गुजरे, कानू वो कैसे थे, युसारिऊना सुरअत से, तेजी से, फिल खैरात, नेकी में आगे बढ़ बढ़ के हिस्से लेते थे, वयदउना रगबन व रहबन, और हमें उम्मीद और खौफ से पुकारते थे। सुभान अल्लाह, बेहतरीन पॉइंट से इस आयत को नोट कर लीजिए, आयत नंबर 90। अल्लाह ताला ने बेहतरीन पॉइंट्स यहाँ पर बताया कि जो अंबिया के वाकयात से आपको सबक हासिल करना है वो क्या है, कि आपको नेकियों में जल्दी करना है और अल्लाह से दुआएं मांगना है खौफ के साथ, उम्मीद के साथ, और आजिजी वाले थे हमारे ये बंदे तमाम, क्या थे, बोल रहे अल्लाह ताला हमारे सामने आजिजी करने वाले थे, यानी आजिजी के साथ रहना है, अल्लाह ताला की जो भी अल्लाह की आजमाइश है उस पर सब्र के साथ रहना है। और आगे अल्लाह ताला फरमाता है, वो पाक दामन औरत जिसने अपनी असमत की हिफाजत की, बस हमने उसके अंदर अपनी रूह से फूका और खुद इसे और इसके लड़के को तमाम जहानों के लिए निशानी बना दी। ये कौन थे, मरियम अलैहि सलाम और ईसा अलैहि सलाम, जिनका पिछले यानी तफसील से उनका जिक्र गुजर चुका, जकरिया अलैहि सलाम का भी और यहिया अलैहि सलाम का भी और मरियम अलैहि सलाम का, ईसा अलैहि सलाम का। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन हादिही उम्मतुकुम, सूरह मरियम में हमने तफसीरी पढ़ लिया ना, तो अभी आगे बढ़ जाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये तुम्हारी उम्मत है हकीकत, ये तुम्हारी उम्मत जो हकीकत में एक ही उम्मत है, यानी अल्लाह ताला ने जितनी सारी ये मतलब बनाया ना, उम्मतुम वाहिदा कहा, वा अना रब्बुकुम फअबुदून, यानी जितनी उम्मतें गुजरी सब एक ही हैं और तुम सबका परवरदिगार मैं ही हूं, बस तुम मेरी ही इबादत करो। ये मैसेज देने के बावजूद लोगों ने क्या किया, वतकत्तउ अमरहुम बैनहुम, क्या किया, टुकड़े टुकड़े कर लिए, आपस में अपने दीन में फिरका बंदियां कर ली, जबकि लौटना अल्लाह ताला बोल रहे हमारे ही पास है। जब अल्लाह ताला कह रहा है कि एक ही दीन है, इसकी एक ही अल्लाह है, उसकी सब मिलके इबादत करो, मगर क्या किया उन्होंने, अपने दीन में फिरका बंदियां कर ली। तो अल्लाह ताला याद दिला रहा है, ये फिरका बंदियां करके तुम बच के नहीं रह सकते, तुम्हें लौट कर आना मेरी ही तरफ है। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इसमें जबरदस्त जबरदस्त जो तफसील से दरस नसीहतें हमारे लिए अल्लाह तबारक व ताला ने रखी थी, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इसको लेना हमें नसीब करे, इन नसीहतों को कबूल करना हमें नसीब करे। अल्लाहुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह।